महकमा मौसमियात ने ईद के मौके पर बड़ी खुशखबरी सुना दी। महकमा मौसमियात का कहना है कि जुमे से नम आलूद हवाएं मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में दाखिल होंगी, जो गरज चमक के साथ बारिश का सबब बनेगी। ईद उल फितर के दिनों में इस्लामाबाद, बलाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, फाटा और कश्मीर में कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात का कहना है कि जुमे को मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहेगा, जबकि कश्मीर, मुल्का पहाड़ी इलाकों में चंद एक मकामात पर बारिश का इम्कान है। 15 जून को हजारा डिवीजन और गिलगित बल्तिस्तान में चंद एक मकामात पर बारिश मुतवक्के है। साहिवाल डिवीजन में भी बाज़ मकामात पर बारिश हो सकती है। गुज़िश्ता रोज सिंध और बलोचिस्तान में सबसे ज्यादा गर्मी पड़ी। सिब्बी 50 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ गर्म तरीन मुकाम रहा, जबकि नूरपुर, थल और भकर का दर्जा हरारत 49 डिग्री रहा।